सकता कि हम क्या क्या कर सकते हैं, हम कितना दिमाग लगा सकते हैं, वो आपको पता चलेगा इस वीडियो में। और गाइस जो अमित के कमरे से हमने पैसे उड़ाए थे ना, उसमें से इतना पैसा अभी बचा हुआ है, ये पैसा बचा हुआ है। कुछ 10 की जो बंडल था ना गिट्टी वाला, वो गाड़ी में ही चल गया। और ये 10-10 की कुछ 2-3 गिट्टियां हैं। 7 सीटर कर दे तू जो करना है भाई, टैक्सी बुक कर रहे हैं, टैक्सी में बैठ के जाएंगे, टैक्सी बहुत है हमारे पास। गाड़ी हमारी टैक्सी आ चुकी है, अब निकलते हैं दिल्ली के लिए और उस चीज को अंजाम देते हैं जो शायद अमित ने सोची नहीं होगी।